फॉरेन में पानी का हाँ काफी अच्छा फॉरेन का कलर और आगे सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट का भी काम चालू होगा ना पीछे हाँ यहाँ पे ट्रीटमेंट करेंगे ये क्या बन रहा है ये तो ये है केनाल वाला एरिया वाटर जो बना रहे वाटर क्या बोलते हैं रिजर्वर वाटर रिजर्वर स्पेस होकर पानी जाएगा ना हाँ वही वाटर रिजर्वर पीछे के हिस्से में इसका वाटर सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट होगा पीछे करता राइट टर्न राइट टर्न 70 meter SIR will have a low carbon footprint due to extensive investments in harnessing solar and wind power. The adjoining Kalpasar Dam will create a sweet water reservoir which will transform the area into a lush green landscape. And on the outskirts, it is proposed to further develop the Black Buck Sanctuary and the golf course as tourist attractions. The central spine of the Dholera SIR will be a 10-lane expressway. This will connect the SIR with Ahmedabad on the one hand and with the airport and seaports on the other. The SIR will also be linked with Ahmedabad city through a metro rail system. The SIR will be serviced by a world-class international airport and major seaports in the area. While the state government is committed to public investment in core infrastructure, it is also open to attracting private investments. The SIR will be governed by a new SIR Act, another first of its kind in India. The state government has already enacted the SIR Act. SIR is a self-governed economic region enjoying global benchmarks. It has the full support of the central government and the commitment of the state government and its leadership. It has the logistics support of the upcoming Dedicated Freight Corridor, or DFC, between Delhi and Mumbai. The SIR will be serviced by the Gujarat International Finance Tech City, which is better known as GIFT. The Dholera SIR is a lifetime opportunity. The SIR offers a gamut of opportunities. Opportunities that exist in building its infrastructure. Opportunities that exist in setting up industries or other economic. અમદાવાદના ધોલેરા નજીક તૈયાર થનારી ગ્રીનફિલ્ડ ઇન્ટરનેશનલ એરપોર્ટને કેન્દ્ર સરકારે મંજૂરી આપી છે. લગભગ 1,712 કરોડ રૂપિયાના ખર્ચે એરપોર્ટ તૈયાર કરાશે. આ એરપોર્ટ બનતા 8,27,000 લોકોને રોજગારી મળી રહેશે. તેમજ આ એરપોર્ટનું 2 એક્સપ્રેસ હાઇવે અને મેટ્રો રેલ સાથે પણ જોડાણ કરાશે. ધોલેરા નજીક નવાગામ પાસે 1,426 હેક્ટર જમીનમાં તૈયાર થનાર એરપોર્ટ આધુનિક સુવિધાથી સજ્જ હશે. એરપોર્ટ તૈયાર થતા રાજ્યના અન્ય એરપોર્ટ પરનું ભારણ ઘટશે. એરપોર્ટથી કાર્ગો એરક્રાફ્ટનું મોટા પાયે સંચાલન થઈ શકશે. ગુજરાત સરકારે પબ્લિક પ્રાઇવેટ પાર્ટનરશીપના ધોરણે નવા ઇન્ટરનેશનલ એરપોર્ટ તૈયાર કરવાનો પ્રસ્તાવ કર્યો હતો. રાજ્ય સરકારના પ્રસ્તાવને એરપોર્ટ ઓથોરિટી ઓફ ઇન્ડિયા તેમજ પર્યાવરણ વિભાગે પહેલા મંજૂરી આપી દીધી હતી. હવે કેન્દ્ર સરકારે પણ મંજૂરી આપી દેતા તેની કામગીરી 2018માં શરૂ થવાની શક્યતા છે. ટીમ અમદાવાદ, દિવ્યભાસ્કર.com. મોદી સરકાર કી દેશ મે 100 સ્માર્ટ સિટીઝ બનાને કી યોજના હૈ. આપકે મન મે સવાલ હોગા કી સ્માર્ટ સિટી કૈસી હોગી, આખિર ઇનકો સ્માર્ટ સિટીઝ કહેતે ક્યું હૈ. આજ આપકો ઇન સવાલોં કે જવાબ મિલેંગે. હમ આપકો દિખાયેંગે સ્માર્ટ સિટી કૈસી હોગી, નકશે મે નહીં બલકે આપ હકીકત મે પહેલી બાર ટીવી પર દેખેંગે એક સ્માર્ટ સિટી. टीवी पर पहली बार मोदी शहर, टीवी पर पहली बार मोदी की ड्रीम सिटी, मोदी के 100 स्मार्ट शहर की पहली झलक.
गुजरात को मिलेगा पहले स्मार्ट सिटी का गिफ्ट। गिफ्ट यानी गुजरात इंटरनेशनल फाइनेंस टेक सिटी। गांधीनगर में स्मार्ट सिटी गिफ्ट का पहला फेज बन चुका। गिफ्ट सिटी में बन रही है गुजरात की सबसे ऊंची बिल्डिंग। गिफ्ट सिटी में 110 ऊंचे टावर और 20,000 घर। गिफ्ट सिटी में मिलेंगी 10,00,000 नौकरियां। गांधीनगर की तरह ही देश में 100 स्मार्ट शहर बनेंगे। प्रधानमंत्री जुलाई के आखिर तक आने की उम्मीद है। सूत्रों के मुताबिक वित्त मंत्री अरुण जेटली अपने पहले बजट में 100 स्मार्ट सिटी के लिए पैसे का इंतजाम करेंगे। दिल्ली को मॉडर्न सिटी बनाया जाएगा। स्मार्ट सिटी के लिए शहरी विकास मंत्रालय का फोकस शिक्षा, रोजगार, पर्यावरण और मनोरंजन पर होगा। नई स्मार्ट सिटी के लिए इंटीग्रेटेड ट्रांसपोर्ट सिस्टम होगा, जिसमें मॉडर्न बस सिस्टम, ट्राम, मेट्रो रेल और साइकिल ट्रैक बनाए जाएंगे। इन शहरों की सैटेलाइट मैपिंग की जाएगी, साथ ही कूड़े के लिए सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट विकसित किया जाएगा। क्यों ना हमारे देश में 100 नए शहर बने, आधुनिक शहर बने, वॉक टू वर्क कंसेप्ट के रूप में बने, स्मार्ट सिटी बने आवश्यकता अनुसार। नमस्कार, मनी मंत्र में आपका स्वागत है। मैं हूं पंकज पचौरी और आज हम आपकी मुलाकात एक बार फिर करवाएंगे उस शख्स से जिसने हिंदुस्तान को अब तक का सबसे बड़ा ब्रांड देश के लिए दिया है, जिसका नाम था इनक्रेडिबल इंडिया। अमिताभ कांत, बहुत बहुत शुक्रिया स्टूडियो में आने के लिए। अमिताभ कांत का नया जो स्वरूप है वो देश को एक दूसरी शक्ल दे सकता है और उसका नाम है DMIC, यानी कि दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर। ये इस समय देश का सबसे बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है और इसके पहले फेज में, सिर्फ पहले फेज में इसमें कोई $100 बिलियन का इन्वेस्टमेंट होगा और जापान की मदद से बनाया जा रहा है, जिसमें कि $10 बिलियन जो है वो जापान इसमें दे रहा है। और हिंदुस्तान की सरकार का इस समय आप ये कह सकते हैं कि ज्यूल इन द क्राउन सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट यही है। और इस पर अगर हम नज़र डालें तो इससे मुंबई और दिल्ली के बीच में जितने भी शहर पड़ते हैं उनकी तस्वीर बदल सकती है और देश की जो अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी जो है वो ये बन सकती है। आप देख सकते हैं कि इसकी जो शुरुआत है टर्मिनल की वो दादरी से होगी, जो कि उत्तर प्रदेश में है, और उत्तर प्रदेश से फिर ये दिल्ली, दिल्ली से हरियाणा, हरियाणा से राजस्थान, राजस्थान से गुजरात और गुजरात से महाराष्ट्र, और जवाहरलाल नेहरू पोर्ट जो है हमारे मुल्क का सबसे बड़ा बंदरगाह वहाँ पर ये खत्म होगा। और इसमें सड़क भी होंगी, इसमें एक रेल कॉरिडोर होगा जो कि फ्रेट कॉरिडोर है, फास्ट स्पीड, और इसमें कुल जमा में अगर देखा जाए तो लाखों नए जॉब्स बनने की संभावना और अवसर भी होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका आने के लिए। भविष्य का शहर और भविष्य का हिंदुस्तान। मोदी सरकार की देश में 100 स्मार्ट सिटीज बनाने की योजना है। आपके मन में सवाल होगा कि स्मार्ट सिटी कैसी होगी, आखिर इनको स्मार्ट सिटीज कहते क्यों हैं? आज आपको इन सवालों के जवाब मिलेंगे। हम आपको दिखाएंगे स्मार्ट सिटी कैसी होगी, नक्शे में नहीं बल्कि आप हकीकत में पहली बार टीवी पर देखेंगे एक स्मार्ट सिटी। टीवी पर पहली बार मोदी शहर। टीवी पर पहली बार मोदी की ड्रीम सिटी। मोदी के 100 स्मार्ट शहर की पहली झलक। गुजरात को मिलेगा पहले स्मार्ट सिटी का गिफ्ट।